दोस्तों हम इन अंडों को इस गर्म तेल में डाल देते हैं और इनको अच्छे से पका लेते हैं। और अब हमारे सारे अंडे पक्के रेडी हो चुके हैं, तो इन्हें हम अलग रख लेंगे और फिर से एक कढ़ाई में तेल डालकर उसमें मसाले और सब्जियां डालकर फ्राई किए हुए अंडे भी डाल देंगे और फिर से ऊपर से तेल और सॉस डालकर नमक भी डाल देंगे और मिक्स करके पका लेंगे। और हल्का सा पक जाने के बाद अब नूडल डालकर फिर से मिक्स करके पका लेंगे। और जब तक यह पक रहा है तब तक आप बोनस क्लिप देखिए। एक्सक्यूज मी, वैसे मैं आपको बहुत देर से नोटिस कर रहा था। वैसे आपका नाम क्या है? काजल। और आपका? ईशू। और बताओ। नहीं तुम बताओ ना। नहीं आप बताओ। वैसे कितनी देर बात करनी पड़ेगी रूम पे ले जाने के लिए? और लीजिए तैयार हो चुका हमारा डिश। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं।